अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अगर आप अक्सर उदास रहते हैं या फिर कभी कभी आपको डिप्रेशन या एंजाइटी फील होने लगती है, देन मेरा आपको एक ही सजेशन है कि आप अपने घर कोई तोता ले आएँ और उसके साथ टाइम स्पेंड करना शुरू कर दें। मैं आपको 100% गारंटी से कहता हूँ कि आपको फिर कभी डिप्रेशन या एंजाइटी नहीं होगी। उसकी रीज़न ये है कि पैरट्स बहुत वफ़ादार होते हैं। जब ये हमारे साथ वफ़ादारी निभाते हैं देन हम बहुत ज़्यादा काम फील करते हैं, मीन्स टू से मेंटली सेटिस्फाइड हो जाते हैं और हमारा सारा डिप्रेशन आहिस्ता आहिस्ता रिलीज़ हो जाता है।